मैं कफ सिरप हूँ, आदत लगाता हूँ, खांसी दबाता हूँ। और हम शहद अदरक हैं, गला ठीक करते हैं, सूजन शांत करते हैं। मैं एसिडिटी सिरप हूँ, जलन दबाता हूँ, पाचन बिगाड़ता हूँ, आदत डालता हूँ। हम सौंफ मिश्री हैं, पाचन सुधारते हैं, गैस निकालते हैं, बिना आदत एसिडिटी शांत करते हैं। मैं पेन किलर हूँ, दर्द दबाता हूँ, आदत बिगाड़ता हूँ। और मैं हल्दी दूध हूँ, सूजन घटाता हूँ, जड़ से दर्द शांत करता हूँ। हम वही दवाइयाँ हैं रे, जिनके बिना तुम रह नहीं पाते। रोज खाते हो, आदत बनाते हो और शरीर चुपचाप बिगाड़ते जाते हो।